इंटरटेनमेंट दोस्तों, एक बार फिर से एक और वीडियो इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियो लेके आया दोस्तों। स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके यार अपने यूट्यूब चैनल में। हमारे साथ हमारे मित्र पहले के जैसे और इस बहुत सारे मित्र हैं दोस्तों, बहुत से मिलवाऊंगा मैं आपको। यदि ये मेरा राला मंडल का नाइट कैंपिंग का वीडियो याद होगा, सेम वैसे ही एक बार फिर से दोस्तों इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियो आपको मिलेगा। सब कुछ फुल मस्ती, फुल एंजॉय, फुल नाइट मस्ती करेंगे दोस्तों। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, लेट्स गो। दोस्तों ये है हमारी आज की बस जिसमें आज हम सफ़र करेंगे और जो हमें अपने डेस्टिनेशन तक लेके जाएगी। आप देख सकते हैं ये है हमारी बस यादव ट्रेवल्स, और आपको अंदर भी दिखा देते हैं। ओह ये अभी तो बस सभी लोग आने वाले हैं और आज हम इसी में सफ़र हम करेंगे और हमारा सफ़रनामा आज इसी बस से होने वाला है। सो फाइनली दोस्तों हम पहुंच गए हैं अपने डेस्टिनेशन के पास और आप देख सकते हैं ये पीछे का व्यू। और संजय भैया, राम सर, राकेश, किरण मैम, जैसे मैंने बताया था फुल नाइट मस्ती आज अपन करने वाले हैं। और ये हमारा कैंप पीछे आप देख सकते हैं। चलिए आपको अच्छे से दिखाते हैं दोस्तों। ये है आज हमारा जिस पे आज अपन नाइट स्टे करने वाले हैं। फुल मस्ती, फुल एंजॉयमेंट, फुल एंटरटेनमेंट। तो ये आज है हमारा आज का कैंप। और यहाँ पे होगा बोन फायर दोस्तों। आई लव बोन फायर। और ये देखिए आप, सो ब्यूटीफुल। यस, हेलो। दोस्तों बस आज यही नाइट स्टे करना है और एंजॉयमेंट, मस्ती। बस स्टे धीरे धीरे लोग आ रहे हैं और आज बहुत ही स्पेशल डे है, वैलेंटाइन डे है आज। और ये हमारे जय श्री माता सर सभी को। मैं प्रोफेशन से हाई कोर्ट में एडवोकेट हूँ। आज हमारे रवि सर हमें इस कैंप में लाए घुमाने के लिए। बड़ा अच्छा लगा पहली बार इस कैंप में। बाकी लाइफ में एंजॉय लेते रहना चाहिए क्योंकि वही जिंदगी है, नहीं तो जिंदगी कमाते कमाते कट जाएगी। जरूर जरूर। मेरा सभी से निवेदन है, एंजॉयमेंट करिए लाइफ को। ये भैया लोग हमारे मित्र, ये कुछ फ्रेंड्स, ये सभी। और ये मेरा सबसे फेवरेट जिसके लिए मैं सारी रात निकाल सकता हूँ, बोन फायर दोस्तों। यहाँ पे होगा बोन फायर और इधर साइड साइड सभी लोग बैठेंगे, आप देख सकते हैं।
टेक्स का फाउंडर। एंजॉय कर रहे हैं फिर? यस। एक किरण मैम, राम सर, और अपने उधर किधर गए वो? ये सर, हेलो सर। वकील सर किधर गए? उधर गुमसुम गुमसुम बैठे हैं। आप गुमसुम गुमसुम क्यों बैठे हैं? सबके साथ हैं आप? चलिए, कुछ लाइटिंग का अलग एंजॉयमेंट है। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इधर से मेरे पास है, यहाँ पे जो स्टॉप हुआ। नहीं कोई देखी ना, मतलब इधर तो सब मैम गद्दा तैयार है। हाँ 1 2 3 4 5 6 7 सर नहीं कोई नहीं देख रहा, आप तो लगा दिया, कोई नहीं देख रहा है, कोई नहीं देख रहा। क्या बात 20 11 10 ये सब सर को देख के गाना गाइए मैडम। जग छड़िया तू मैनू न छड़ देवी, इश्क दीवाना ना कर तू अड़ देवी। तेरे लिए जग छड़िया तू मैनू न छड़ देवी, इश्क दीवाना ना कर तू अड़ देवी। कदे आँख चली ते हासी करूं सोने, तावी में हंस के जी जी करूं सोने। मेरी तेरे नाल नहीं तू मंजिल ते ओला माहिया तो आजा जरा थोड़ा उठ तो जाओ, इतना गाड़ी तो दोस्तों अभी गेम ओवर हो गया है। अब यहाँ पे डांस होगा, डांस इन द फ्लोर। दोस्तों यहाँ पे डांस होगा। गेम अब यहाँ पे ओवर हो गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे पूरी डांस। But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, sitting right there.
are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored? दोस्तों गेम हो गया, डांस हो गया, म्यूज़िक हो गया, अब पेट पूजा। तो अपन पेट पूजा करेंगे दोस्तों, बहुत जम के भूख लग रही है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि खाने में क्या क्या है, तो आइए दिखा देते हैं पहले। जरूर। दाल है, यस, पनीर है, मटर पनीर, पापड़ है, अचार है, राइस है और राइस। पूड़ी अभी गर्मा गर्म आ रही है। वाह, थैंक यू सो मच। सर ने बताया जैसे बहुत शानदार, बहुत स्वीट डिश। टेस्ट तो हमारे संजय सर बताएंगे टेस्ट तो अभी कैसा है, बात बताऊंगा, लेकिन जरूर। खुशबू से ऐसा लग रहा है कि खाना बड़ा स्वादिष्ट है। क्या बात है, मजा आने वाला है। चलिए तो फिर दोस्त फाइनली खाते हैं जल्दी जल्दी, फिर मिलते हैं आपसे। आता है गुस्सा मुझे प्यार पे, मैं लुट गया और ये लुटा रहा, मैं नहीं कर रहा, क्या करूं बुरा ये जादू तेरी आंखों का, ये मेरा कातिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे गया, गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, संभालो ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो। दोस्तों ब्यूटीफुल सुबह देखिए आप,
सनराइज़ हो रहा है, देखिए। और ये अभी मॉर्निंग का व्यू, सब यहाँ पे बैठे हुए हैं। बस दोस्तों फाइनली यहाँ से हमारी ये ट्रिप यहाँ पे क्लोज़ होगी और बस ब्रेकफास्ट करेंगे। ब्रेकफास्ट में आप देख लीजिए क्या बना है। ये खमन नहीं है, ये पोहे हैं, पोहे, इंदौरी पोहे। तो फाइनली यहाँ से ब्रेकफास्ट करके अपनी ट्रिप क्लोज़ करेंगे। बताइएगा आपको कैसा लगा ये वीडियो। मिलते हैं फिर कहीं नेक्स्ट, कहीं दूसरी जगह। अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय, बाय बाय।